हेलो टू एवरीवन, वेलकम टू द चैनल सरस। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने Redmi AirDots को अपने फ़ोन से पेयर कर सकते हैं और कैसे उससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सोल्व कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अपने फ़ोन से इसे पेयर करें। तो आप अपने फ़ोन को लीजिए और इसको सबसे पहले ब्लूटूथ ऑन करिए। इसके बाद आप अपने Redmi AirDots को केस से बाहर निकालिए। जैसे ही आप इनको केस से बाहर निकालेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपको Redmi AirDots अवेलेबल डिवाइसेस में शो होगा। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपसे पेयरिंग के लिए कंफर्मेशन मांगेगा। आप देख सकते हैं कि पेयरिंग के लिए कंफर्मेशन मांग रहा है। आपको इस पे पेयर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप पेयर पे को सेलेक्ट करेंगे तो ये अपने आप कनेक्ट होने की कोशिश करेगा। आप जैसा कि आप देख सकते हैं Redmi और AirDots को ये कनेक्टेड दिखा रहा है। आपको बैटरी भी शो कर रहा है और एक्टिव का मतलब है कि ये पूरी तरह से रेडी है। दोस्तों, आपको एक और प्रॉब्लम अगर फेस हो रही है कि आपको आपके एक ही Redmi AirDot में आवाज़ आ रही है, एक में नहीं आ रही, तो उसका सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए सबसे पहले आपको दोनों AirDots को इस तरह से पकड़ना होगा। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इन्हें ऑफ करें। तो आपको दोनों बटन एक साथ दबाने हैं इस तरह से और दबाकर होल्ड करने हैं। आप देखेंगे कि रेड लाइट एक शो होगी। उसके बाद आपको इसको छोड़ देना है। इसका मतलब अब ये दोनों बंद हो चुके हैं। अब हमें को इन दोनों को आपस में दोबारा पेयर करना है। तो उसके लिए आपको इस प्रोसेस को ध्यान से देखना होगा। तो जब मैं इस बटन को दबाकर रखूँगा तो रेड और वाइट लाइट 2 बार ब्लिंक होगी। आपको दूसरी बार में इन बटन्स को छोड़ना है। मैं आपको कर दिखाता हूँ कैसे। जैसा कि मैं दोनों बटन को दबाने जा रहा हूँ। मैंने दोनों बटन को एक साथ दबा लिया है। अब आप वेट करिए जब तक रेड और वाइट लाइट ब्लिंक होती है। ये एक बार ब्लिंक हुई, ये दूसरी बार ब्लिंक हुई। अब मैंने बटन को छोड़ दिया है। तो दोस्तों, अब हमने पेयरिंग को रिसेट कर दिया है। तो आपको दोनों AirDots से बराबर आवाज़ आएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको प्रॉब्लम फ्यूचर में कभी होती है तो आप इसी प्रोसेस को दोबारा से रिपीट कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। मैं आपसे मिलूँगा अपने अगले वीडियो में। मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू। बाय बाय।